हेलो फ्रेंड्स, दिस इज अनिकेत पाटिल फ्रॉम पाटिल्स क्लासेस। दिस इज वन ऑफ द सीरीज ऑफ वीडियोज विच वी हैव प्रिपेयर्ड टू फैसिलिटेट बेटर लर्निंग एट योर होम। आई होप यू आर गोइंग टू लाइक दिस। नॉर्मली आई लुक मोर स्मार्ट एज कम्पेयर टू दिस, बट बिकॉज ऑफ द लॉकडाउन आई एम नॉट एबल टू हैव अ हेयर कट, सो आई होप दैट यू विल बियर विथ मी। So let us start with the first chapter. The name of the first chapter is trigonometry. Trigono means the relation between an angle and the sides of a triangle. And metry means measures. Measures of the sides of the same triangle. So the relation between this angle and the ratio of the sides, that whole relation is known as trigonometry. So I will write the name on the board and we will start in a very simple manner, trigonometry. So basically, when we start with trigonometry, I first of all take Pythagoras theorem. Why do I take Pythagoras theorem? Because trigonometry is only explained with the help of right angle triangle. Without right angle triangle, we cannot introduce trigonometry. Okay? So, in a right angle triangle, what does Pythagoras theorem say? That if we have triangle ABC, right angled at B, then AC square is equal to AB square plus BC square. That is what simple Pythagoras theorem says. I don't need to explain you that, but this is, consider this as a revision. AC square is equal to AB square plus BC square. AC square equal to AB square plus BC square. Let us take one example. When will this be used? In this chapter, this would be used when two sides are known and one side is unknown. For example, if I know already that I have something like 6 here and 8 here, and I am interested in the third side, at that time we use Pythagoras theorem. So AC square would be equal to 6 square plus 8 square. 6 square all of you know is 36, 8 square all of you know is 64. So AC square is equal to 100. But are we interested in AC square or we are interested in AC? This is the quite common mistake that all the students do when it comes to Pythagoras theorem, that they write down the value of AC as 100, which is wrong. We have AC square equal to 100. If we have AC square equal to 100, then AC is equal to how much? Then AC is equal to 10. I have to start with very basic quantities. I have to start with very basic concepts, so that each and every person who is watching this video would be able to understand. So AC is equal to 10. So 100 is going to be the wrong answer. The correct answer would be 10. Now at times in the same triangle, they may give you 10 and 6. Same triangle ABC, right angled at B. This is 10, this is 6. And we will be required to calculate BC. I hope now you can calculate it very easily, because you know that AC square is equal to AB square plus BC square. And if you are interested in BC square, keep BC square on the same side, AB on the other side, to give you BC square equal to AC square minus AB square. BC square equal to AC square minus AB square would suggest what would it suggest? That BC square is equal to AC kitna hai? Hamara hai 10 ka square. And AB kitna hai? Toh hamara hai wo 6 ka square. So BC square would be equal to 100 minus 36. That is equal to 64. BC square is equal to 64. So BC would be equal to 8. So BC comes out to be 8. At times they will give you this 10. This has 8, and they will ask you to calculate AB. Very easy, manageable.
No problem. Let us start with the next question. So, write down one question on Pythagoras theorem. Find PR if triangle PQR is right angle triangle. Find PR if triangle PQR is right angle triangle. PQR, where angle Q is 90 degree. PQ is equal to 9 centimeters and QR is equal to 12 centimeters. PQ is 9, QR is 12. Very simple question. Anyone can do this. Find PR by Pythagoras theorem. PR square equal to PQ square plus QR square. PQ square kitna hai? 9. QR square kitna hai? 12. PR square. PR square is equal to 81 plus 144. 81 plus 144 is going to be equal to 225. PR square 225. So PR is equal to 15. So PR is equal to 15. I hope you must have done that on your own. ठीक है? All of you have understood Pythagoras theorem. So now, as the name suggests, trigonometry. Trigono means, as I told you earlier when we started the class, trigono means a mathematical field which forms a relation between an angle and the ratio of the sides. And metry means measures of the side. Metry is का मीनिंग क्या होता है? Measure. Okay. So trigonometry is the field of maths which would relate an angle to the ratio of the sides. To do that, I will have to introduce trigonometric ratios. I will have to introduce what? Trigonometric ratios. Trigonometric ratios. How many trigonometric ratios are there? There are in total 6 trigonometric ratios: sin theta, cos theta, tan theta, cot theta, sec theta, and cosec theta. These are the 6 trigonometric ratios. These 6 trigonometric ratios have some definition in the format of the ratio of the sides. But which sides? Sides of a right angle triangle. Which sides? Sides of a right angle triangle. To introduce that, I will make a use of right angle triangle. This is right angle triangle ABC, in which this angle is 90 degree. So this side is known as hypotenuse. This side is known as, according to the theta, these two sides are named according to the theta. Theta kahan pe aayega? Ab theta kya hai? X, Y aur Z ye variables hua karte the algebraic expression mein aaj tak. Aise hi theta is the variable for angle. Kisi bhi angle ko kisi variable se agar hame denote karna hai to hum theta ko use karte hain. So this is the first time that we are introducing theta. So theta ke hisab se, थीटा के हिसाब से ए बी और बी सी के नाम रखे जाएंगे. इस थीटा के हिसाब से ये वाला साइड है अपोजिट साइड, और इस थीटा के हिसाब से ये वाला जो साइड है वो है एडजेसेंट साइड. एडजेसेंट याने बाजू का, और अपोजिट याने सामने. सो थीटा के सामने अपोजिट, थीटा के बाजू में एडजेसेंट. जिसका नाम पहले से ही हाइपोटेन्यूज है तो इसको हम एडजेसेंट बोल नहीं सकते. Hypotenuse is the side opposite to 90 degree angle. This video is being recorded for each and every student.
ठीक है, फ्रॉम बेसिक, जिसको कुछ भी नहीं आता होगा उसको भी समझ में आ जाएगा, इसीलिए इतना बेसिक से हम शुरू कर रहे हैं, इसीलिए इतना बेसिक से हम शुरू कर रहे हैं, ठीक है। सो अपोजिट, एडजेसेंट एंड हाइपोटेन्यूज, तो दीज आर द सिक्स ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज। नाउ आई एम गोइंग टू डिफाइन देम वन बाय वन। सो द वेरी फर्स्ट ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो इज साइन थीटा। साइन थीटा यानी इस एंगल को इन तीनों में से किसी दो साइड्स के रेशियो के साथ इसको डिफाइन किया जाएगा। एक दो तीन साइड है। साइन थीटा की डेफिनेशन है कि साइन थीटा इज ऑलवेज इक्वल टू अपोजिट अपॉन हाइपोटेन्यूज। अपोजिट अपॉन हाइपोटेन्यूज, अपोजिट का दूसरा नाम परपेंडिकुलर भी होता है, ठीक है, क्योंकि वो परपेंडिकुलर है बेस को, इसलिए परपेंडिकुलर, एंड दिस विल बी बेस। एनीवे, विल कम टू दैट लेटर। सेकेंड इज कॉस थीटा। कॉस थीटा इज इक्वल टू एडजेसेंट साइड अपॉन हाइपोटेन्यूज। कॉस थीटा इज इक्वल टू एडजेसेंट साइड अपॉन हाइपोटेन्यूज। आफ्टर दैट टैन थीटा। मैं टैन थीटा की डायरेक्ट आपको डेफिनेशन बता दूं। देखिए, कॉस थीटा इज इक्वल टू एडजेसेंट अपॉन हाइपोटेन्यूज, साइन थीटा इज इक्वल टू अपोजिट अपॉन हाइपोटेन्यूज, ये उसका डेफिनेशन है। टैन थीटा का डेफिनेशन डायरेक्ट बताने से पहले आई वुड लाइक टू गिव यू अ स्मॉल हिंट, एंड ऑन दैट बेसिस कैन यू कैलकुलेट, आई विल गिव यू 2 मिनट या 1 मिनट। टैन थीटा इज एक्चुअली इक्वल टू साइन थीटा अपॉन कॉस थीटा। टैन थीटा इज एक्चुअली इक्वल टू साइन थीटा अपॉन कॉस थीटा। तो साइन थीटा की जो भी डेफिनेशन होगी और कॉस थीटा की जो भी डेफिनेशन होगी, उसको आप एक दूसरे के ऊपर रख के कुछ बता पाएंगे? मुझे बहुत ज्यादा चांसेस लग रहे हैं कि आप सब लोग करेक्ट बता पाएंगे। हाइपोटेन्यूज हाइपोटेन्यूज विल गेट कैंसल, एंड बेसिक डेफिनेशन ऑफ टैन थीटा क्या हो जाएगा? बेसिक डेफिनेशन ऑफ टैन थीटा हो जाएगा अपोजिट अपॉन एडजेसेंट। बेसिक डेफिनेशन ऑफ टैन थीटा क्या हो जाएगा? अपोजिट अपॉन एडजेसेंट। इन द सेम मैनर साइन थीटा कॉस थीटा टैन थीटा के बाद, इन द सेम मैनर साइन थीटा कॉस थीटा टैन थीटा के बाद हमारा नेक्स्ट क्या आता है? हमारा नेक्स्ट आता है cot theta. Cot theta is tan theta is sin theta upon cos theta. Cot theta is 1 upon tan theta. पहले मैं ऐसे बता दूं आपको कि cot theta is 1 upon tan theta. Cot theta is 1 upon tan theta. Tan theta की basic definition, tan theta की basic definition opposite upon adjacent. तो उसका रेसिप्रोकल क्या हो जाएगा? एडजेसेंट अपॉन अपोजिट, एडजेसेंट अपॉन अपोजिट। नेक्स्ट है हमारा सेक थीटा। सेक थीटा होता है 1 अपॉन कॉस थीटा। सेक थीटा होता है 1 अपॉन कॉस थीटा। तो एडजेसेंट अपॉन हाइपोटेन्यूज कॉस थीटा है, तो 1 अपॉन कॉस थीटा इसका रेसिप्रोकल। इसका रेसिप्रोकल यानी क्या? हाइपोटेन्यूज अपॉन एडजेसेंट, हाइपोटेन्यूज अपॉन एडजेसेंट। एंड लास्ट इज कोसेक थीटा। कोसेक थीटा इज 1 अपॉन साइन थीटा। आप लोग खुद कैलकुलेट कर सकते हो। 1 अपॉन साइन थीटा, साइन थीटा इज अपोजिट अपॉन हाइपोटेन्यूज, कोसेक थीटा इज 1 अपॉन साइन थीटा। इसका रेसिप्रोकल, साइन थीटा का रेसिप्रोकल हाइपोटेन्यूज अपॉन अपोजिट, ठीक है। तो कुछ स्कूल्स में टीचर्स ऐसा पढ़ाएंगे कि थीटा के अपोजिट वाली जो साइड है उसको परपेंडिकुलर मानो। उसको क्या मानो? परपेंडिकुलर। और थीटा के एडजेसेंट जो साइड है उसको बेस बोल दो, क्योंकि थीटा जहां अटैच्ड है वो बेस, क्योंकि थीटा हमेशा एंगल सी पे नहीं रहेगा, थीटा एंगल ए पे भी जा सकता है। अगर थीटा एंगल ए पे गया तो ये जो परपेंडिकुलर है ये बेस बन जाएगा,
और ये जो बेस है वो परपेंडिकुलर बन जाएगा। मैं इसके ही नीचे ड्रॉ करके दिखाता हूँ। ये ट्रायंगल है हमारा, इसका नाम वापस से एबीसी है, और इस एबीसी में अब एंगल ए थीटा अगर हुआ तो ये करेगा बेस का काम और ये करेगा परपेंडिकुलर का काम, और ये रहेगा आपका हाइपोटेन्यूस। हाइपोटेन्यूस चेंज नहीं होगा, ठीक है। अब इसको याद करने का तरीका मैं आपको बताता हूँ, एकदम सिंपल तरीका है, ठीक है। क्या है तरीका, मैं एक मिनट में बताता हूँ। नाउ आई विल टीच यू द बेस्ट वे टू रिमेंबर द बेसिक डेफिनेशन ऑफ साइन थीटा, कॉस थीटा एंड टैन थीटा, बिकॉज रेस्ट ऑफ द थ्री ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज यू कैन कीप इट इन माइंड विद द हेल्प ऑफ साइन एंड कॉस एंड टैन, ओके। सो लेट अस सी, दिस इज द ट्राइंगल। इन दिस ट्राइंगल एबीसी, इफ आई टेक दिस एज थीटा, दिस इज गोइंग टू बिकम माय परपेंडिकुलर। थीटा को लग के जो है दैट विल बी कंसिडर्ड एज बेस, एंड अ साइड अपोजिट टू 90 डिग्री इज हाइपोटेन्यूस। एवरीवन इज एबल टू सी दिस, ओके। नाउ आई विल से वन नेम, ठीक है, एंड यू हैव टू से हर हर भोले। व्हाट आर यू गोइंग टू से? हर हर भोले। कैसे? अब जो मैं नाम बोलूंगा वो है पंडित बद्री प्रसाद, और आप क्या बोलेंगे? हर हर भोले। पंडित बद्री प्रसाद हर हर भोले, पंडित बद्री प्रसाद हर हर भोले। व्हाई आई एम सेइंग दिस? बिकॉज दिस इज द वे टू कीप दिस डेफिनेशंस इन योर माइंड इजीली। सो दिस इज वन चार्ट, दिस इज पंडित बद्री प्रसाद, पंडित बद्री प्रसाद, एंड नीचे आपने बोला था हर हर भोले। सो पंडित बद्री प्रसाद अपॉन हर हर भोले वुड गिव यू साइन कॉस टैन, विल गिव यू साइन कॉस टैन की बेसिक डेफिनेशन। कैसे? तो देखिए मैं इसको मिटा रहा हूं थोड़ी देर के लिए। हर हर भोले सबको याद रहेगा। सो दिस इज साइन, अच्छा अगर ऊपर से आते हम ऊपर से बोलते हैं, सो इसको भी मिटा रहा हूं मैं, पंडित बद्री प्रसाद हर हर भोले। तो साइन के जब हमें करना है सॉल्व, तो साइन इज इक्वल टू पी अपॉन एच, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूस, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूस। कॉस, कॉस की जब हम बात करेंगे, इट इज बेस अपॉन हाइपोटेन्यूस, इट इज बेस अपॉन हाइपोटेन्यूस। दिस इज परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूस, कॉस इज बेस अपॉन हाइपोटेन्यूस, एंड लास्ट इज टैन। टैन ऑफ एनी एंगल इज परपेंडिकुलर अपॉन बेस, टैन ऑफ एनी एंगल इज इक्वल टू परपेंडिकुलर अपॉन बेस। आर यू अंडरस्टैंडिंग? सो इसको याद रखने का तरीका, पंडित बद्री प्रसाद हर हर भोले, है सिंपल। अब इसका उल्टा जो रहेगा दैट विल गिव यू कोसेक, सेक एंड कॉट, यानी यहां से एरो दिखाया अगर मैंने तो दिस वुड गिव मी कोसेक थीटा, अगर मैंने यहां से एरो दिखाया तो दिस विल गिव मी सेक थीटा, अगर मैंने यहां से एरो दिखाया तो दिस विल गिव मी कॉट, ओके। कोसेक हाइपोटेन्यूस अपॉन परपेंडिकुलर, कोसेक थीटा हाइपोटेन्यूस अपॉन परपेंडिकुलर, sec theta hypotenuse upon base, hypotenuse upon base, and cot theta is base upon perpendicular, and cot theta is equal to base upon perpendicular. Basic definition once more, यहां से आप बताइए मुझे, मैं बोलता हूं यहां पे sin, sin theta, आप क्या बोलेंगे? P upon h, cos theta b upon h, tan theta p upon b, okay, further cosec theta iska reciprocal hai, cosec theta h upon p, sec theta
h upon b and cot theta b upon p, b upon p. एरो को देखिए, ये चार्ट बना लीजिए अपने कॉपी में, ये चार्ट अपने कॉपी में बना लीजिए. ओके, साइन के वक्त, साइन के वक्त, कॉस के वक्त, टैन के वक्त, कोसेक, सेक, कॉट. बढ़िया, लेट्स गो फर्दर.